तो हेलो वेलकम बैक, सबका स्वागत है रिफॉर्म रॉकस्टार पर। तो दोस्तों ये वीडियो होने वाला है कंपैरिजन वीडियो बिटवीन संकेत एंड प्रीति। तो विनर जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे सेकंड चैनल हंगरी आर्मी चैनल को भी जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। गाइस वहाँ पे आपको इंटरेस्टिंग फूड रिलेटेड चैलेंज वीडियोस देखेंगे। और गाइस अगर आप हंगरी बर्ड के फैंस हैं और आपको फूड चैलेंजेस देखना पसंद है तो गाइस वो चैनल आप ही के लिए है। और वहाँ पे आपको बहुत सारे इंटरेस्टिंग एंड फनी कंटेंट मिलेंगे। तो गाइस उसकी लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। तो जल्दी से जल्दी जाइए उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और गाइस अगर आप हमसे चैट करना चाहते हैं या फिर किसी का नंबर लेना चाहते हैं, साथ ही साथ अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो गाइस आप हमें इंस्टाग्राम अकाउंट पे फॉलो कर सकते हैं और वहाँ से हमसे डीएम पर बात कर सकते हैं। तो गाइस अगर आप हमें डीएम करते हैं तो गाइस आपको विद इन फ्यू आवर्स में आपको रिप्लाई मिल जाएगा। तो गाइस अगर आपको चैट करनी है या फिर किसी क्वेश्चन को जानना है तो गाइस आप जल्दी से जल्दी जाके हमें इंस्टाग्राम अकाउंट पे फॉलो कर सकते हैं। उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और हमारे चैनल के अबाउट पेज पे मिल जाएगी। तो गाइस जल्दी से जल्दी जाइए और हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर लीजिए ताकि आपको अपने क्वेश्चंस एंड आंसर्स के जवाब मिल सकें। साथ ही साथ अगर आपको कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछना है या फिर प्रमोशन रिलेटेड बातें करनी है तो गाइस आप हमें वहां पे जाकर कांटेक्ट कर सकते हैं। गाइस आपको लिंक डिस्क्रिप्शन और आई बटन पे मिल जाएगी। गाइस वहां पे आपको सारे सवालों को जवाब मिल जाएंगे। तो गाइस अगर आपको कोई सवाल जानना है या फिर आपको किसी का नंबर चाहिए तो गाइस आप हमें वहां पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और गाइस वहां पे अगर उस बात का सॉल्यूशन पॉसिबल होगा तो हम गाइस आपको वहाँ पे सॉल्यूशन प्रोवाइड कर देंगे। तो गाइस चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे प्रीति के बारे में। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे प्रीति के रियल नेम की। तो प्रीति का रियल नेम है प्रीति शशिकांत महात्रे। गाइस चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं यहाँ पे गाइस प्रीति के निक नेम की। तो गाइस एज यू नो आप सभी जानते ही होंगे, अगर आप हंगरी बर्ड्स के रेगुलर फॉलोअर तो इनका निक नेम है पिंकू एंड पिंका। जी हाँ गाइस चलिए अब बात कर लेते हैं आपके फेवरेट प्रीति की डेट ऑफ बर्थ के बारे में। तो गाइस आप सब जानते ही होंगे कि इनका डेट ऑफ बर्थ 6 सितंबर को है। गाइस आप ये जानते हैं या फिर नहीं कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। गाइस अब बात कर लेते हैं इनके बर्थ प्लेस एंड होम टाउन की। तो इनका बर्थ प्लेस है थाने महाराष्ट्र। और बात की जाए होम टाउन की तो गाइस आपको बता दें प्रीति का होम टाउन भी थाने महाराष्ट्र ही है। गाइस अब बात कर लेते हैं प्रीति के रिलीजन एंड नेशनैलिटी के बारे में। तो इनके रिलीजन है हिंदुइज्म। और बात की जाए नेशनैलिटी की तो गाइस हम सब एक इंडियन ही हैं। गाइस चलिए बात कर लेते हैं इनकी हॉबीज़ के बारे में। तो गाइस एज यू नो गर्ल्स को शॉपिंग करना बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ पे प्रीति को भी बहुत ज़्यादा शॉपिंग करना और ट्रैवलिंग करना बहुत ज़्यादा पसंद है। बात की जाए यहाँ पे प्रीति के फेवरेट कार्टून के बारे में तो इनका फेवरेट कार्टून है टॉम एंड जेरी। गाइस आपका क्या फेवरेट कार्टून है कमेंट्स में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। तो चलिए बात कर लेते हैं आपके फेवरेट प्रीति के फेवरेट कलर के बारे में। तो गाइस आपको बता दें आपकी फेवरेट प्रीति का फेवरेट कलर है रेड। और गाइस चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं इनके फेवरेट एक्टर के बारे में। तो इनके फेवरेट एक्टर हैं रणवीर कपूर। गाइस आपका कौन फेवरेट है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। गाइस चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं इनकी फेवरेट चैलेंज के बारे में। तो इनका फेवरेट चैलेंज है आइसक्रीम चैलेंज। गाइस आप सबका हंगरी बर्ड्स का कौन सा फेवरेट चैलेंज है कमेंट्स में ज़रूर मेंशन करिएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं इनके फेवरेट गेम के बारे में। तो इनका फेवरेट गेम है क्लैश ऑफ क्लैंस। गाइस आपका क्या फेवरेट गेम है ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं इनके एजुकेशन के बारे में। तो यहाँ पे प्रीति के क्लास 10th में थे 83% और करंटली वो 12th पास कर चुकी हैं और वो अपनी हायर एजुकेशन परस्यू कर रही हैं। बात की जाए इनके हायर एजुकेशन की तो गाइस आपको बता दें प्रीति करंटली M.TECH परस्यू कर रही हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं इनकी क्वालिटीज़ के बारे में। तो गाइस बता दें प्रीति की क्वालिटीज़ है कि वो बहुत ही नाइस हैं, फ्रेंडली एंड वेल बिहेव्ड हैं, साथ ही साथ वो बहुत ही स्मार्ट भी हैं। गाइस चलिए बात कर लेते हैं कि प्रीति कौन से प्लेस पे ट्रैवल कर चुकी हैं। तो गाइस ये थाईलैंड में ट्रैवल कर चुकी हैं। गाइस अब आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं इनके बारे में। तो गाइस ये हंगरी बर्ड्स की एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट हैं और यहाँ पे पब्लिक को उनको बहुत ज़्यादा प्यार देखने को मिलता है। गाइस आपको पसंद है या नहीं प्रीति कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। बात की इनकी इनकम के बारे में तो इनकी मंथली इनकम है $8,000। जी हाँ गाइस आपके फेवरेट प्रीति की मंथली इनकम है $8,000। बात की जाए इनकी नेटवर्थ की तो इनका नेटवर्थ है 2.5
लाख डॉलर्स। जी हाँ गाइस, इनकी नेटवर्थ 2.5 लाख डॉलर्स है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं आपके फेवरेट संकेत के बारे में। तो गाइस बात की जाए इनके रियल नेम की, तो यहाँ पे संकेत का रियल नेम एंड फुल नेम है संकेत दशरथ पाटिल। तो चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं आपके फेवरेट संकेत के निक नेम की। तो गाइस आप सब जानते ही होंगे कि संकेत को सभी प्यार से सैंकी के नाम से बुलाते हैं। गाइस आपने संकेत का कोई और निक नेम पता है तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए गाइस अब बात कर लेते हैं इनकी डेट ऑफ बर्थ की। तो संकेत का डेट ऑफ बर्थ है 29 दिसंबर। तो गाइस अब उनका जल्दी बर्थडे आने वाला है। तो गाइस चलिए बात कर लेते हैं इनकी बर्थ प्लेस और होम टाउन के बारे में। तो गाइस आपको बता दें संकेत का बर्थ प्लेस भी थाने महाराष्ट्र है। और बात की जाए इनके होम टाउन की, तो गाइस आपको बता दें इनका होम टाउन भी थाने महाराष्ट्र है। ये बात की जाए इनके रिलीजन एंड नेशनलिटी की, तो इनकी रिलीजन है हिंदुइज्म। और बात की जाए नेशनलिटी की तो ये इंडियन हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं इनकी हॉबीज़ की। तो गाइस आपको बता दें संकेत को गेम्स खेलना और साथ ही साथ यूट्यूब वीडियोस बनाना काफ़ी ज़्यादा पसंद है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं इनके फेवरेट कलर के बारे में। तो गाइस आपको बता दें आपके फेवरेट संकेत यानी सैंकी का फेवरेट कलर है वाइट। गाइस आपका क्या फेवरेट कलर है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। गाइस चलिए बात कर लेते हैं इनके फेवरेट एक्टर के बारे में। तो गाइस आपको बता दें संकेत यानी सैंकी के फेवरेट एक्टर है अमिताभ बच्चन जी। गाइस आपके कौन से फेवरेट एक्टर है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। गाइस चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं इनके फेवरेट कार्टून के बारे में। तो गाइस आपको बता दें आपके फेवरेट संकेत यानी सैंकी का फेवरेट कार्टून है ड्रैगन बॉल जी। गाइस बात कर लेते हैं इनके फेवरेट चैलेंज के बारे में। तो इनका फेवरेट चैलेंज है विस्पर चैलेंज। गाइस आपका कौन सा फेवरेट चैलेंज है कमेंट्स में ज़रूर मेंशन करिएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं इनके फेवरेट गेम के बारे में। तो इनका फेवरेट गेम है पबजी यानी प्लेयर अननोन्स बैटल ग्राउंड, जो कि बहुत ही ज़्यादा फेमस गेम है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं आपके संकेत के क्लास 10th के मार्क्स के बारे में। तो इनके 10th में थे 80% और करंटली ये भी 12th कंप्लीट कर चुके हैं और अपनी हायर स्टडीज़ परस्यू कर रहे हैं और ये करंटली इंजीनियरिंग की स्टडी कर रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं यहाँ पे संकेत के प्लेस ट्रैवल्ड के बारे में। जी हाँ गाइस बात कर लेते हैं ये कौन कौन से जगह पे ट्रैवल कर चुके हैं। तो वैसे आपको बता दें संकेत थाईलैंड ट्रैवल कर चुके हैं। इसलिए बात कर लेते हैं संकेत के क्वालिटीज़ के बारे में। तो वैसे आपको बता दें संकेत बहुत ही नाइस हैं, फ्रेंडली हैं, वेल बिहेव्ड हैं, साथ ही साथ बहुत ही पावरफुल हैं। बात की जाए इनके हंग्री बर्ड्स के रोल के बारे में। तो गाइज़ ये हंग्री बर्ड्स के एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट है और गाइज़ यहाँ पे सारी ऑडियंस इनको बहुत ही ज़्यादा एडमायर करती है। गाइज़ बात की जाए आपके फेवरेट संकेत यानी सैंकी की मंथली इनकम के बारे में। तो इनकी मंथली इनकम है $8,000। गाइज़ आप कमेंट्स में बताइएगा कि आप ये जानते थे या नहीं। बात की जाए इनके नेटवर्थ के बारे में। तो इनकी नेटवर्थ है $2.5 लाख। जी हाँ गाइस इनकी नेटवर्थ है $2.5 लाख। तो गाइस इस कंपैरिजन के बाद आपको क्या लगता है कौन विनर है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और गाइस मैंने कम्युनिटी पे एक पोल रखा है, तो गाइस आप जिससे विनर बनाना चाहते हैं आप जाके वहाँ वोट कर सकते हैं। गाइस इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, फॉलो कर लीजिएगा हमें इंस्टाग्राम पे ताकि आप हमसे चैट कर सकें। शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, कमेंट करिएगा फेवरेट पार्ट। बाय, थैंक यू।